वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम कोमल एंड आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोफोल ब्रांड की। कोफोल ब्रांड गाइस, कोफोल ब्रांड 100% आयुर्वेदिक है, नेचुरल है। आप इसको यूज कर सकते हो, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है बिकॉज ये आयुर्वेदिक है। एंड कोफोल इज अ ब्रांड फ्रॉम चरक फार्मा जो 74 ईयर्स से है आपके पास। एंड गाइस, कोफोल के जो ये सारे प्रोडक्ट्स हैं ये सब आयुर्वेदिक हैं, इम्यूनिटी बूस्टिंग है एंड थ्रोट की केयर के लिए है। थ्रोट पेन हो गया, थ्रोट की इन्फेक्शन हो गई, इन सब चीज़ों के लिए आपके पास है कोफोल। एंड 35 कंट्रीज में ये एक्सपोर्ट करता है। गाइस देखो, कोफोल ब्रांड कंप्लीट फैमिली इसको यूज कर सकती है। कंप्लीट फैमिली मींस बड़े हो गए, यंग हो गए एंड इवन कि आपके बच्चे भी इसको यूज कर सकते हैं। आप अपने बच्चों को बिना हिचकिचाए इसको दे सकते हो। आप कोई भी चीज़ आपको होता है कि हम ये बच्चों को ना दें या ना दें, ये सेफ है कि नहीं सेफ। तो फर्स्टली मैं आपको बताती हूँ कोफोल इम्यूनिटी टैबलेट्स के बारे में। कोफोल इम्यूनिटी टैबलेट्स ये देखो इस टाइप से हैं आपके पास कोफोल इम्यूनिटी टैबलेट्स। यस, एंड आप देख सकते हो। यस गाइस, इसमें 8 आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं। इस टाइप की टैबलेट्स होंगी आपके पास। 8 आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं। इम्यूनिटी, कोरोना इतने ज़्यादा इसने सबको किया हुआ है कोरोना ने, तो इसमें ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है आपके पास। इम्यूनिटी टैबलेट्स आप इसको डेली ले सकते हो अपनी डाइट में। ये आपकी रेस्पिरेटरी हेल्थ को भी इम्प्रूव करता है। इट स्ट्रेंथन्स बॉडीज नेचुरल डिफेंस एंड इम्प्रूव्स इम्यून रिस्पॉन्स। आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाता है। कोरोना में यही आपके पास मेन चीज़ होती है कि जिसकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है वो थोड़ा सेफ साइड में रह जाता है, जिसकी इम्यूनिटी वीक है उसको कोरोना ज़्यादा घेर लेता है। तो ये आपकी इट हेल्प्स बिल्ड रेस्पिरेटरी सिस्टम। एंड आप इसको एक बार फिर देख लीजिए। कोफोल इम्यूनिटी टैबलेट्स 3 इयर्स तक इसकी शेल्फ लाइफ है। आप इसको 3 इयर्स तक रख सकते हो, बिल्कुल सेफ है। इवन कि मैं भी इसको यूज़ करके देख चुकी हूँ। एंड इसके बाद है कोफोल सिरप। कोफोल सिरप आयुर्वेदिक है बिल्कुल, ठीक है। एंड लिक्विड फॉर्म में है आपके पास। ये कोफोल सिरप आयुर्वेदिक है। वेट एंड ड्राई कफ दोनों के लिए आपके पास ये फायदेमंद है। नॉन ड्राउसी फॉर्मूला है। नॉन ड्राउसी मीन्स कि जैसे गाइज आप कोई भी मेडिसिन लेते हो ना, ज़्यादातर आपने देखा हो खांसी जुकाम की मेडिसिन आपको ज़्यादातर नींद ही दिलाती हैं। आपको दिन में आप एक्टिव नहीं रहते हो, आपको नींद आती रहती है बिकॉज थोड़ी सी ये मेडिसिन में होता है। तो ये आपको एक्टिव रखेंगी। नॉन ड्राउसी फॉर्मूला है, नॉन अल्कोहलिक है एंड गला खराब हो, कफ हो तो उसको ये कम करता है। ये है कोफोल सिरप आयुर्वेदिक। मैं अपने बेटे को भी ये दे चुकी हूँ, सेफ है बिल्कुल। एंड गाइस, इसके बाद है कोफोल गार्गल। इनकी रेंज देखो आप। कोफोल गार्गल, कोफोल सिरप, कोफोल इम्यूनिटी टैबलेट्स, ये सब आपके साथ मैं डिस्कस कर चुकी हूँ गाइस। कोफोल इम्यूनिटी टैबलेट्स, कोफोल गार्गल्स, कोफोल सिरप। नेक्स्ट 2 प्रोडक्ट्स और हैं इनके। देखो इन्होंने हर एक चीज़ के लिए बनाया, कफ के लिए, हेडेक के लिए, अपना गला खराब हो, कुछ भी हो, देखो इनकी बहुत अच्छी रेंज है ये प्रोडक्ट्स की। एंड इसके बाद है आपके पास कोफोल गार्गल्स। गार्गल्स में ये रहा हमारे पास कोफोल गार्गल। इस तरह का प्रोडक्ट है आपके पास। 3 इयर्स की में इसकी शेल्फ लाइफ होगी। एंड गाइस, ये भी आयुर्वेदिक हर्ब से बना हुआ है। जर्म्स एंड टॉक्सिन्स को ख़त्म करता है, गले की इन्फेक्शन भी ठीक करता है एंड गले के दर्द को भी ख़त्म करता है। ये भी गाइस जस्ट आप 10 to 15 ml लिखा हुआ है इस पर कि गार्गल विद 10 to 15 ml
एंड एक्सपेल आफ्टर 30 सेकेंड्स। 30 सेकेंड्स तक इसको आप अपना इसके साथ गार्गल करो। रेडी टू यूज़ है, इसमें कोई इसको डिल्यूट नहीं करना है, कोई इसमें पानी वगैरह मिक्स नहीं करना है, आपको इसको सीधा ही ले लेना है और इसके साथ गार्गल करना है 10 to 15 ml लेकर। 30 सेकेंड्स बाद उसको एक्सपेल कर दो, ठीक है जी। एंड गले के दर्द को भी ठीक करेगा, आपके गले में जो इन्फेक्शन होगी उसको भी ठीक करेगा। एंड कड़वा नहीं है बिल्कुल भी, नॉन बिटर है। जब आप इसको लेते हो फ्रेश मिंट का टेस्ट आता है आपके पास, बिल्कुल फ्रेशली सा लगता है। एंड नेक्स्ट है गाइज आपका कोफोल च्यूएबल। कोफोल च्यूएबल इस साइड से है इसकी, कोफोल च्यूएबल। गाइज ये भी मैं आपको दिखाती हूँ, ये किस चीज़ के लिए है। एक तो ये आपके पास थ्रोट इरिटेशन के लिए है। थ्रोट इरिटेशन हो गई। एंड कई बार आपने देखा होगा कईयों के माउथ में से बैड ब्रीथ आती है, गंदी स्मेल आती है, तो उसको भी बात करते हो तो मुंह से गंदी स्मेल आती है, उसको भी ठीक करता है। जस्ट ये इसको आपने क्या करना है, ये देखो इसमें से टैबलेट्स हैं, देखो इस टाइप की टैबलेट्स हैं इसमें, आप देख सकते हो च्यूएबल टैबलेट्स। च्यूएबल भी इतनी नहीं है, आप इसको मुंह में डालोगे साथ के साथ डिजोल्व हो जाएंगी। ये देखो मैं आपको दिखाती हूँ, देखो इसको मैंने लिया एंड देन माउथ साथ के साथ डिजोल्व हो जाएगी। एंड फ्रेश मिंट का टेस्ट आ रहा है मुझे, फ्रेश मिंट बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल सारा फ्रेश लग रहा है मुझे, मिंट की आ रही है इसमें से। एंड शुगर फ्री है गाइस। एंड लास्ट जो इनका प्रोडक्ट है वो है कोफोल रब। कोफोल रब जैसे आपने विक्स पेपर रब यूज करते होते हो ना, ये बिल्कुल 100% आयुर्वेदिक है गाइस। बहुत अच्छा लगा मुझे ये भी मैं अपने बेटे के ऊपर यूज कर चुकी हूँ। एंड ये देखो अंदर से ऐसा है ये रब, कोफोल रब। कफ हो गई, ठीक है, नसल कंजेशन है, हेडेक हो रहा है एंड स्ट्रेस रिलीविंग है। आपने क्या करना है, इसमें से जस्ट अमाउंट लेनी है, ठीक है। रब है जैसे सिंपली आप बाकी रब यूज करते हो, ठीक है। इसको जैसे मैं अपना, जैसे मान लो मुझे आपको हेडेक हो रहा है तो आपने क्या करना है, जस्ट इसको अपना सर्कुलर मोशन में हेयर के पास ऐसे स्प्रेड कर लेना है, ठीक है। इसे ऐसे ऐसे मैं आपको जस्ट सिंपली करके बता रही हूँ, ठीक है। आप प्रॉपर कर लेना ऐसे सर्कुलर मोशन में फिंगर्स के साथ, ऐसे ऐसे हेयर लाइन के साथ साथ, ठीक है ना, ऐसे ऐसे लगा लेना। एंड अगर आपकी नाक बंद है तो आप यहाँ पर लगा सकते हो गले पर, ठीक है, यहाँ पर ऐसे लगा सकते हो। एंड नोज के पास लगा सकते हो ऐसे, नोज के ब्रिज ऑफ नोज पर लगा सकते हो ऐसे, ठीक है गाइस। तो ऐसे आप इसको अप्लाई कर सकते हो। ये था हमारे पास कोफोल रब। मैं आपको एक बार फिर से दिखा देती हूँ, कोफोल रब, कोफोल गार्गल, कोफोल इम्यूनिटी टैबलेट्स, कोफोल च्यूएबल एंड लास्ट इज कोफोल सिरप। तो गाइस मैं आपको इन सब के बारे में अच्छी तरह से आप इसको रीड कर लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनके मैं लिंक्स प्रोवाइड कर दूंगी। विदिस्ट्री प्राइवेट कंपनी से है ये, विदिस्ट्री प्राइवेट लिमिटेड से, तो आप वहां से इसको बाय कर सकते हो। एंड सभी तरह के इनके, अगर आप कुछ और अच्छी तरह से इनके बेनिफिट्स देखने हैं, आपको ये परचेज करना है, इनके बारे में सब कुछ देखना है, तो आप बाकी अगर आपको नहीं पता चला तो एक बार फिर से आप, मैं इनका लिंक वगैरह सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रही हूँ, आप वहां पर जाकर चेक कर लेना। एंड आगे की वीडियोस के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। बाय बाय एंड टेक केयर।